हाय फ्रेंड्स, तो आज ये पैरट्स के मैं नाखून कट करने वाला हूँ, मतलब नेल्स। और दिखाता हूँ कैसे कट करें, क्योंकि क्या होता है पकड़ने में दिक्कत होती है और इनके नाखून दिन बढ़ते जाते हैं तो बार बार क्या होता है ना, पकड़ने में बहुत क्रैसेस आ जाते हैं, हाथों में निशान आ जाते हैं। तो फर्स्ट स्टेप ये है कि भाई एकदम ऊपर का टिप काटना है, पूरा नाखून नहीं काटना, क्योंकि नीचे ब्लड आता है। अगर थोड़ा भी हो गया तो इन लोग को रिपेयर होने में बहुत टाइम लगता है और इन्फेक्शन भी हो जाता है। तो इस बात का ध्यान रखिए ना, नेल्स कट करने से पहले बहुत ही हाईलाइट का यूज़ करिए ताकि